मिठू तोती ना मैंने लगा मेरे को देख रही टेढ़ा टेढ़ा वाह गर्मियां च तो ऐसा होना चाहिए पक्का यही तो करता है पर नहीं सीधे करने पसीना नहीं आता फर च हम्म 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 नो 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 ये सुनो ने पाव वाली गोभी ज्यादा हम्म हां एडी वापस करके दी ये मेरे बाल खा ले बाल खा ले